फ्रेंड्स, भारत में सुपरस्टिशन यानी अंधविश्वास की कोई कमी नहीं है। जैसे काली बिल्ली का रास्ता काटना, सनसेट के बाद नाखून ना काटना एक्सेट्रा, वैसे ही सुपरस्टिशन हिचकी का भी है। आपने सुना होगा कि जब भी हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। तो फ्रेंड्स, ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है। देखो फ्रेंड्स, हमारे चेस्ट और पेट के बीच की एक मांसपेशी होती है जिसे हम डायफ्राम कहते हैं। एंड फ्रेंड्स, कभी कभी ये डायफ्राम ज्यादा सिकुड़ जाता है तो इसलिए हमें हिकअप्स यानी हिचकी आती है, ना कि किसी के याद करने से। तो फ्रेंड्स, क्या अब आप इस सुपरस्टिशन पर यकीन करोगे? नहीं। सही कहा आपने फ्रेंड्स, इस पर आपको विश्वास करना भी नहीं चाहिए। सो फ्रेंड्स, आपको इस सुपरस्टिशन के साइंटिफिक रीजन के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइए। और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दे, और ऐसे ही वीडियोस के लिए प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दे। एंड आगे भी मिलते रहेंगे ऐसी अमेजिंग वीडियोस में। सो बाय बाय ऑल ऑफ यू।